स्वागत है दोस्तों यूट्यूब चैनल टोटल प्रैक्टिकल में। जैसा कि चैनल का नाम है टोटल प्रैक्टिकल, तो हमेशा की तरह आज फिर हम प्रैक्टिकल चीज़ें देखने वाले हैं, समझने वाले हैं और सीखने वाले हैं। तो ये हमारा ट्रांसफार्मर क्या है, इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 में मैंने बताया था कि जो बीच में जो टैंक है और जो ये रेडिएटर है, जो कंजर्वेटर टैंक है, जो बुकुल्ज रिले है, ये सब किस मटेरियल के बने होते हैं और इन्हीं के बारे में हमने थोड़ा सा देखा था। तो वैसे तो अपना जो टारगेट है वो प्रैक्टिकल चीज़ें दिखाकर समझाना है, क्योंकि थ्योरी तो आप बुक में पढ़ लेते हो और ज़रूरी नहीं होता कि जो बुक में चीज़ें लिखी हुई होती है वो जल्दी समझ में आ जाए। तो अपना टारगेट यही है कि अपने को प्रैक्टिकल चीज़ें देखना है, सीखना है और समझना है, ताकि अपने को जो अपन सीखे देखें वो अपने को जल्दी समझ में आए, कंसिस्टेंट रहे और वो भूले ना, ताकि जब हम किस चीज़ को देखें हैं और फिर अगर उसके बारे में हम बुक में भी पढ़ते हैं तो चीज़ अपने को जल्दी समझ में आए। अपना ये टारगेट रहता है। तो अब हमने देखा था लास्ट में, जो लास्ट वीडियो था यानी कि जो पार्ट 1 था ट्रांसफार्मर क्या है का, तो उसमें अपने देखे किस मटेरियल का बना होता है और हमने जो कोर मटेरियल था हमने उसके बारे में भी देखा था। वो 4 ग्रेडिंग में आता है, M3, M4, M5, M6। और जो सिलिकॉन स्टील का बना होता है ये कोर, और जो ये सिलिकॉन स्टील है इसकी जो थिकनेस वेरी करती है, जो 0.23 से 0.35 mm तक वेरी करती है। तो चलिए अब देखते हैं कि ट्रांसफार्मर से जो हमिंग की आवाज़ आती है वो क्यों आती है, यानी कि ट्रांसफार्मर जो साउंड करता है वो किस वजह से करता है। तो जब ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग में एसी सप्लाई अप्लाई किया जाता है तो उसमें चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, जिसके कारण ट्रांसफार्मर का जो कोर है वो मैग्नेटाइज हो जाता है। तो मैग्नेटाइजेशन के टाइम पे जो ट्रांसफार्मर का कोर होता है वो अपना शेप और डायमेंशन चेंज करता है, तो इसको बोलते हैं मैग्नेटो स्ट्रेक्शन। अब इसके कारण क्या लॉसेस होते हैं वो देख लेते हैं। तो जो मैग्नेटो स्ट्रेक्शन के कारण जो फेरोमैग्नेटिक कोर है उसमें हीटिंग होता है, हीटिंग के कारण एनर्जी का लॉस होता है। ठीक है, ये पहला लॉस हो गया। और दूसरा ये होता है कि जो आप लोग ट्रांसफार्मर से आवाज़ सुनते हो, हमिंग की नॉइस, जैसे ये आवाज़ आ रही है अभी सुन पा रहे होगे, तो ये साउंड जो है मैग्नेटो स्ट्रेक्शन के कारण ही सुनने को मिलता है। तो ये लॉसेस होते हैं, ये हमिंग नॉइस आप लोग सुन पा रहे होगे अभी, ये देखिए। तो ये लॉसेस जो है मैग्नेटो स्ट्रेक्शन के कारण ही होता है।